अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर वर्जीज़। कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको होम्योपैथी की बहुत अच्छी मेडिसिन एक्लाइफा के बारे में बताऊंगा। एक्लाइफा हमारे पेट, गैस्ट्रोइंटेस्टाइन में, एलिमेंट्री कैनाल में, लंग्स इन्फेक्शन में और रिस्पायरेटरी ट्रैक में बहुत अच्छा असरअंदाज करती है। ये मेडिसन बहुत पुरानी कफ जिनकी चल रही हो, लंबे अरसे से खांसी कफ चल रही हो, तो ये मेडिसिन उसके लिए बहुत अच्छी असरअंदाज करती है। एक्लाइफा इंडिका को आपने 30 पोटेंसी में सुबह शाम खाली पेट दो दो कतरे इस्तेमाल करने हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। खुदा हाफिज़।